संदीप सर को रोस्ट करना हो तो आप कैसे करिए? I just want कि आप एक बार बोल दो। मैं संदीप सर को क्या रोस्ट करूं? मैं खुद डिप्रेशन में ऑलरेडी हूं। मैं कहां से लेके आऊं? मैं कहां से रोस्ट लेके आऊं? आप मेरे को रोस्ट करो यार, मैं आपके शो पे आया हूं। तो कैसे हो आप लोग? नहीं अभी तो बच्चन ये थोड़ा अमिताभ बच्चन बाहर आ गए मेरे अंदर के। कैसे आप हाँ। भाई? ये नहीं करना। तो कैसे हैं आप लोग? एक मिठास भी है और साथ में वो भी है, हाँ, एटीट्यूड भी है। बिल्कुल बिल्कुल। तो कैसे हैं आप लोग? ये उसके अंदर ऐसे था सर जो YouTube पे ऐसे नहीं कह रहा हूँ मैं, मतलब ऐसे जो अच्छा, मतलब जो आप अकेले में देखते थे। नहीं कर दिया ना, थोड़ा सा तो कर दिया। हाँ, ठीक है। हाँ।